वेलकम गाइस। आज हम बात करेंगे जोसांदा। दोस्तों, हमदर्द कंपनी द्वारा ये जोसांदा नाम का ये बनाया जाता है, जिसका यूज़ सर्दी खांसी का इलाज और सर्दियों में किया जाता है। अब इसको सर्दियों में या हम बिना सर्दी के भी इसका यूज़ कर सकते हैं। एक काढ़ा टाइप हम इसको बना सकते हैं। दोस्तों, अब इसको बनाना कैसे है, आपको बनाने के लिए सबसे सिंपल है। ये 4 कप आप 4 लोगों के लिए बना सकते हो, बट अगर 1 लोग है तो उसके लिए आपको थोड़ा बनाना होगा, या आप ऐसा कर सकते हो 4 कप बना सकते हो और उसमें से अपने लिए 1 कप निकाल सकते हो।